सावन फिर से आंगन में उतरा है, बादल फिर देहरी चूम रहे हैं। सावन फिर आंगन में उतरा है, बादल फिर देहरी चूम रहे हैं। पीपल की शाखों पर झूले पड़े हैं, पर न जाने क्यों मन का कोई झूला अब झूलता नहीं है। मन का कोई झूला अब झूलता नहीं। वही मिट्टी है, वही पगडंडियां हैं, वही बारिश की भीनी भीनी गंध। पर जिन कदमों से यह घर कभी हंसी से भर जाता था, वे कदम अब स्मृतियों में रहते हैं। मैं पिता के आंगन लौटती हूँ, उस बरामदे को टटोलती हूँ जहां माँ की पुकार बरसात से भी अधिक मधुर लगती थी। जहां माँ की पुकार बरसात से भी अधिक मधुर लगती थी। ढूंढती हूँ वह चौखट जहां बिना कहे हर शिकायत सुन ली जाती थी। सहेलियों के संग कजरी गाने वाली वह नन्ही सी लड़की अब आईने में कहीं नहीं मिलती है। उसकी जगह जिम्मेदारियों की धूप में तपती एक स्त्री खड़ी है। जिम्मेदारियों की धूप में तपती एक स्त्री खड़ी है, जो मुस्कुराती तो है, पर भीतर कहीं हर सावन थोड़ा सा रो लेती है। हर सावन थोड़ा सा रो लेती है। आम की डाल पर झूलते सपने, भीगे आंगन में कागज की नावें, माँ के हाथ की गर्म पकौड़ियां, पिता की आंखों का निश्चिंत आकाश, सब कुछ जैसे बारिश की बूंदों में घुलकर समय की नदी में बह गया। अब सावन आता है, अब सावन आता है, पर केवल मौसम बनकर। बचपन नहीं लाता, बचपन नहीं लाता। माँ की गोद नहीं आती, पिता की छाया नहीं आती, और न ही वह निश्चिंत हंसी जो बिना कारण घंटों खिलखिलाया करती थी। फिर भी हर बरस पहली वर्षा में मैं हथेली खोल देती हूँ। शायद कोई बूंद मेरे बचपन का पता लेकर आए। शायद हवा का कोई झोंका माँ की साड़ी की महक दे जाए। शायद किसी बादल की ओर से पिता की मुस्कान उतर आए। मैं प्रतीक्षा करती हूँ, क्योंकि सावन केवल वर्षा का नाम नहीं, वह उन लोगों का लौट आना है जो लौट कर कभी नहीं आते, जो लौट कर कभी नहीं आते, और उन स्मृतियों का भी जो हर बरस दिल की मिट्टी को फिर से भिगो जाती है, जो दिल की मिट्टी को फिर से भिगो जाती है। बहुत ये सुंदर। ये थोड़ा